आगे का तो कच्छू नहीं दिख रहा है। बताओ, पेंट का डब्बा गीला हो रहा है। हाँ, अच्छा पेंट है, देखो जरा भी खराब नहीं हुआ। खराब नहीं हुआ। जल्दीरा पेंट अच्छे होते तो। और ये ना कोई एड़ा नहीं आना चाहिए, पीछे जो एड़े लोग आ जाते हैं पता है, चिपक जाते हैं जाके। हाँ। नहीं, इस टाइम पे कोई आएगा भी नहीं, सबको पता है कि कितना डिस्टेंस रख के चल रहा है। एड़े लोग का भरोसा नहीं है। हाँ, एड़े डेढ़ शाने। ऐसा ऐसा, हाँ ऐसा किसी के बाजू में नहीं चलने। मामा जो अभी हुआ ना, वही हुआ वो फिर हो जाएगा। या तो काफी पीछे रहो या तो आगे रहो, साथ में मत रहो। पागल, मैंने खिड़की उसी वक्त बंद करी थी, मेरी खिड़की हल्के से खुली थी। बड़ा हॉरर सीन हो रहा है। धक्का देता है यार। मुझे पता है ना, मेरे स्टीयरिंग से आ रहा ना सारा इफेक्ट।